एक गांव में मोटू नाम का चूहा रहता था। उसे पनीर बहुत पसंद था। एक दिन उसे रसोई में बहुत बड़ा पनीर का टुकड़ा दिखा। मोटू खुश होकर बोला, वाह, आज तो मजे ही मजे हैं। वो पूरे जोश से पनीर खींचने लगा। खींचा और खींचा, लेकिन अचानक पनीर चलने लगा। मोटू डरकर बोला, अरे बाप रे, पनीर तो खुद भाग रहा है। असल में वो पनीर नहीं, बिल्ली का पनीर आकार वाला खिलौना था। बिल्ली हंसते हुए बोली, मोटू, आज पनीर नहीं, मस्ती मिलेगी। और फिर चूहा और बिल्ली दोनों खिलौने से खेलने लगे।